मेरे बच्चे, तूने बहुत आंसू बहाए हैं, एकांत में बैठकर मुझे पुकारा है और बार बार बस एक ही सवाल पूछा है। महादेव, क्या मेरा प्रेम केवल एक सपना है? आज अपने मन के शोर को शांत कर और मेरी वाणी सुन। जिस प्रेम के लिए तू तड़प रहा है, वो कोई साधारण मोह नहीं, वो तेरा अधिकार है। जैसे पार्वती ने मुझे पाने के लिए युगों तक तप किया था, वैसे ही तेरी इस तड़प ने आज मुझे विवश कर दिया है कि मैं स्वयं आकर तुझे सत्य बताऊं। वो जिसे तू ढूंढ रहा है, वो कहीं बाहर नहीं, तेरी ही रूह का एक हिस्सा है। तुम दोनों दो शरीर जरूर हो, पर तुम्हारी ऊर्जा का स्रोत एक ही है। तुझे लगता है कि वो तुझसे दूर है? नहीं, ये दूरी तो केवल एक पर्दा है, जिसे मैंने ही डाला था, क्योंकि मैं चाहता था कि तू प्रेम की अग्नि में तपकर निखर जाए। सोना तभी कुंदन बनता है जब वो आग में तपता है। तेरा ये इंतजार तुझे कमजोर करने के लिए नहीं, बल्कि तुझे उस दिव्य मिलन के योग्य बनाने के लिए था, जिसे मैंने स्वयं तेरे भाग्य में लिख दिया है। उसे छीनने की शक्ति इस मृत्युलोक के किसी भी प्राणी में नहीं है। वो व्यक्ति भी व्याकुल है। उसकी रातों की नींद और दिन का चैन भी तुझे याद करने में ही बीतता है। वो भी वही महसूस करता है जो तू करता है, बस अभी उसके शब्द मौन हैं। पर अब वो मौन टूटने वाला है। ब्रह्मांड के सितारे अपनी जगह बदल रहे हैं, क्योंकि अब तुम्हारे मिलन का योग बन रहा है। तूने महसूस किया होगा, आजकल तुझे बिना वजह उसकी खुशबू आती है, या अचानक उसका चेहरा तेरी बंद आंखों के सामने आ जाता है। ये कोई संयोग नहीं है, ये मेरी आहट है। मैं तुम्हारे बीच की हर दीवार को ढहा रहा हूं। चाहे समाज की बेड़ियां हों या गलत फहमियों का पहाड़, महादेव का त्रिशूल हर बाधा को भस्म करने के लिए उठ चुका है। तेरा प्रेम पवित्र है, और जो पवित्र है वो मेरा है। अब अपनी आंखों से इन आंसुओं को पोंछ ले, डर को त्याग और विश्वास को धारण कर। वो तेरा था, तेरा है और तेरा ही रहेगा। तुम्हारा मिलन किसी साधारण कहानी जैसा नहीं होगा, वो तो एक मिसाल होगा कि जब कोई भक्त महादेव पर अटूट भरोसा करता है, तो महादेव स्वयं उसके प्रेम के रक्षक बन जाते हैं। मैं गवाह हूं तुम्हारे उस प्रेम का जो दुनिया की नजरों से छिपा है। मैं गवाह हूं तेरी उस भक्ति का जिसने मुझे भी झुका दिया। जा, आज मैं तुझे वरदान देता हूं। तेरा हाथ उसके हाथ में होगा और तुम दोनों की राहें एक होंगी।